हेलो एवरीवन, वेलकम टू एवीएस की रसोई। और जैसे ही सर्दियां आती हैं या सर्दियां जाती हैं तो हर घर में कोल्ड कफ़ की प्रॉब्लम तो होती ही होती है। तो इसके लिए मैं आपको एक काढ़े की रेसिपी बता रही हूँ जिसको कंटिन्यू 2 दिन यूज़ करने से कोल्ड और कफ़ में बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये काढ़ा। इसको बनाने के लिए जो जो चीज़ें चाहिए वो इस तरह हैं। अदरक, ग्रेट की हुई अदरक, गुड़, क्रश की हुई काली मिर्च, लौंग, मुलैठी पाउडर, अर्जुन की छाल का पाउडर, नमक, तुलसी के पत्ते, दालचीनी और अश्वगंधा का पाउडर। ये सारी चीज़ें देखकर आप खुद ही समझ गए होंगे कि सारी कफ़ और कोल्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं। तो सबसे पहले एक पैन में 4 कप पानी लेंगे और ये काढ़ा पूरे एक दिन के लिए तैयार कर रहे हैं। एक दिन आप इसको एक बार बना लीजिए और पूरे दिन इसका यूज़ कर सकते हैं। तो 4 कप पानी मैंने लिया है और इसे रिड्यूस करके 2 कप लाना होगा। तो 4 कप पानी में ये 75 ग्राम अदरक है। और इस काढ़े को पीने का भी प्रोसेस है कि उसे हाफ कप पीना है सुबह, दोपहर, शाम और रात को सोने से पहले। आधा आधा कप आप 4 बार पीजिए। ये 10 से 12 तुलसी की पत्तियां हैं, काली मिर्च। काली मिर्च भी मैंने 10 से 12 ही पीस लिए थे जिन्हें क्रश किया। 6 से 7 लौंग है और दालचीनी। तो इस काढ़े को पीने का एक तरीका है कि आप जब ये काढ़ा पिएंगे तो उसके आधे घंटे तक कुछ भी खाएंगे पिएंगे नहीं। तो ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है जिसे कि आपको ध्यान रखना है। अब इस काढ़े में बॉयल आ गया है। एक बार अच्छे से चलाकर और फिर से इसे कवर कर देंगे और इस काढ़े को 5 से 7 मिनट तक अच्छे से पकाना है। क्योंकि काढ़ा तो काढ़ा होता है और आपको कड़वा लग रहा है और आपने इमीडिएट पानी पी लिया या कोई चीज़ और खा ली तो फिर उसका उतना इफ़ेक्ट नहीं हो पाता है। तो काढ़े को आप थोड़ा सा, वैसे तो इसमें गुड़ भी पड़ेगा, लेकिन अगर आपको फिर भी कड़वा लग रहा है तो आप थोड़ा शहद भी मिला सकते हैं इसमें। लेकिन जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपको इसको पीने के बाद में आधे घंटे कुछ भी खाना पीना नहीं है। अब ये 7 मिनट तक अच्छे से बॉयल हो चुका है काढ़ा। अब इसमें डाल दूँगी अर्जुन की छाल का पाउडर, मुलैठी पाउडर। इसे कवर करके फिर से 5 से 7 मिनट पकाएंगे। ये काढ़ा देखिए अच्छे से पक चुका है। अब इसमें गुड़ डाल देंगे। गुड़ आप अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे, जितना भी आपको मीठा और कम मीठा पसंद है। गुड़ डालने के बाद अश्वगंधा का पाउडर मिक्स किया है। वैसे तो अश्वगंधा का पाउडर और जो नमक है उसको जब हम पीने के लिए कप में डालते हैं उसी वक्त इसे ऐड करना चाहिए, बट क्योंकि मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ इसलिए मैं इस जगह पर ऐड कर रही हूँ। और ये देखिए बहुत अच्छे से बॉयल हो चुका है और रिड्यूस होके सिर्फ 2 कप पानी बचा है इसमें। इस स्टेज पर मैं इसमें नमक भी मिला लूँगी
और नमक मिलाने के बाद इसे गैस ऑफ करके कवर करके 3 से 4 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तीन से 4 मिनट बाद आपका काढ़ा तैयार है। आप इसे आराम से पीजिए। फिर से एक बार बता रही हूँ, अगर आप अश्वगंधा और नमक इस स्टेज पर जब आप छान रहे हैं और अभी डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।